जी हाँ, सर्दी जुकाम खांसी अगर आपको हो रही है तो ये रेसिपी 100% आपके लिए। अगर आपके पास गुड़ का सौंठ का लड्डू है तो बात ठीक है, अगर नहीं है तो भी हम इसे झटपट बना सकते हैं। तो आइए इसका हम करते हैं टेस्ट। तो इसमें सौंठ का टेस्ट आ रहा है गुड़ के साथ, और इसमें शुद्ध देसी गाय के घी के साथ बनता है। तो ये बहुत ही हेल्दी होता है। इसमें विटामिन प्रोटीन तो होता ही है, साथ में आयरन कैल्शियम। तो इसे हम आज झटपट बनाते हैं। चलिए आइए देखते हैं इसकी पूरी रेसिपी। हरीरा गुड़ के लड्डू से भी बन जाता है और डायरेक्ट आप इसे गुड़ से भी बना सकते हैं। तो मैंने ये बनाया हुआ है, यहाँ पर 2 लड्डू लिए थे बस, और थोड़ा सा गुड़, घी, सौंठ, बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स, और इसमें डलती है बहुत सारी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ जैसे कमरकस, मूसली, पीपली, छोटी पीपली, और बहुत सारी जड़ी बूटियाँ, जिससे ये टेस्टी हेल्दी के साथ साथ एक दवाई बन जाता है। तो हमारे यहाँ तो ख़ास तौर पर सर्दी जुकाम की ये खास दवाई। तो देखें गुड़ के साथ किस तरह से बन। कृष्ण का ये भोग, हे कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव, राधे राधे कृष्णा कृष्णा। जय जय कृष्णा, राधे कृष्णा, राधे राधे, राधे कृष्णा, राधे कृष्णा, राधे कृष्णा। कमर दर्द, हाथ पैर दर्द और बहुत सारी बीमारियों का बस एक इलाज, सर्दी का हमदर्द, गुड़ और ड्राई फ्रूट्स, साथ में सौंठ वाला। तो ये तैयार है रेसिपी। इसकी करेंगे हम प्लेटिंग, और इसे भगवान को लगाएंगे हो, और फिर करेंगे हम सर्व। जय जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे कुंज विहारी, जय राधा मोहन, जय कुंज बिहारी।